Good evening, friends. Thanks for your valuable comments on my videos on Twitter, Who, and Twitter. I make sure I read all of them and post them on social media. Of late, what I've been noticing, viewers, is that, see, some of your comments are so important that people need to take it also as, you know, advice. So thank you for your comments. Today, we will be speaking to two people. And the first speaker is Sanjat Patnaik, you remember. He had earlier joined us in two sessions, and we will have Sandeep Fogat also to discuss the ever-growing significance of the dark net in our present lives. And whether Sushant was a victim of this, was he a pawn in the hands of a nexus that thrives on the dark net? The latest news about the dark abuse of the dark net was when a child abuse case came out. They exposed a site with 400,000 members, which was taken down in a global police sting in Germany. The three main suspects were accused of founding and maintaining the site, as well as giving members advice on how to avoid arrest, the German police said. So we'll speak about this case. Meanwhile, I'd like to welcome Sanjat to our channel. Thank you, Sanjat, for joining us. Yeah, good evening, Meena. Thank you very much for this opportunity. Yeah, and thank you for wanting to speak on this subject. We are looking forward to hear your views on this topic. Meanwhile, I just, Sanjat, just speak about this case that they revealed in Germany about these, this pornographic site in the dark web. And then we'll move on to the subject. Sure, ma'am. Yeah, okay, yeah. The three main suspects were accused of founding and maintaining the site, as well as giving members advice on how to avoid arrest, the German police said. The German police have arrested four members of a gang suspected to be behind one of the world's biggest child abuse image websites, with more than 400,000 members worldwide, police and prosecutors said. A police operation involving regional and federal German officers raided seven addresses across Germany and arrested three men accused of operating Boys Town, a platform for distributing indecent images and a video of children, the BKA. Germany's federal police agency said in a statement. Police also arrested one man in Paraguay who was due to be extradited to Frankfurt. The arrests took place in mid-April but were announced on Monday. The site is no longer in operation, the BKA statement said, adding that an unspecified number of related chat sites were also shut down. The arrested suspects, who in accordance with German law have not been named, were 40 to 64 year old. The three suspects arrested in Germany are accused of founding it and maintaining the site, as well as giving members advice on how to avoid arrest. One of them, a 64-year-old from Hamburg, is alleged to have personally uploaded more than 3,500 images. Furthermore, members of the platform received safety instructions from them for secure surfing in Boys Town in order to minimize the risk of discovery by law enforcement authorities, the BKA said. In 2019, friends, the federal prosecutors in US filed multiple charges against a 23-year-old South Korean man accused of running what they call the world's largest dark web child porn marketplace, with more than 200,000 unique videos. The dark web has long been associated with a range of criminality, including the sale of drugs and hacked private information. As most of you know, the dark web is part of the internet that isn't visible to search engines and requires the use of anonymizing a browser called Tor to be accessed. And as you know, there are three layers when you surf the net: the surface web, the deep web, and the dark net. You can sign up and freely browse any large dark net marketplace. Researchers and law enforcers use it regularly. And what do they use it for? Well, they use it for buying credit card numbers, all manners of drugs, guns, counterfeit money, stolen subscription credentials, hacked Netflix accounts, and software that helps you to break into other people's computers. So when does the legal trouble start? It starts when you start buying things, shipping things, and distributing content. The darknet is significantly larger than the clear web. So Sanjat, today as we speak about, Sandeep has also joined us. Let me just add him. Yeah, great. Yeah. Hello, Sandeep. Thank you for joining us.
नमस्ते संजय जी, नमस्ते, जय हिंद। नमस्ते संदीप जी, इंसिडेंटली आप भी एसपी हो और मैं भी एसपी हूँ। संदीप फोगट एसपी बनता है और संदीप पटनायक भी एसपी बनता है। इनिशियल का तो नाम हम ना ही ले तो अच्छा, क्योंकि एसपी ऐसे इंसान का भी नाम है जिससे लोग काफी नफरत भी करते हैं। Yeah, and see, Sanjit Pai, I wanted Sandeep also to join because Sandeep has also done some videos on the darknet, and he has given very clear, a very clear description of the whole process. You know how you enter the dark web and every procedure. I was just watching it, and I found it very interesting because you see, many of the people who are laymen, Sandeep, they don't know much about what it is. So he has given a very clear picture of this. So both of you can now take over. Sandeep, what I was talking about was in Germany, they just, caught a web, the largest web of, child pornography, and also in many other places. So we can start with either one of you. You can decide, how we can go ahead with it. Yeah, thank you, Sandeep ji. Thank you, Meena ma'am. See, first of all, for the viewers who are not aware of the dark net or dark web as it is called, I will give you a brief description what we are talking about. Many people would not have heard about it at all, and many people would have heard about it and would not know about it at all, and many people would have heard about it and would be knowing something. Kuchna kuchna malum hoga, something they would be knowing about it, because something is going on. Yeah. Now, the point of discussing this topic is, this is a huge, huge topic which involves everyday life. It is not only cyberspace ke wahan par kar rahe hain, wahan par reh rahe hain, it doesn't affect me as a common citizen. It is not like that. So for the audience who is here to listen about this, this has major ramifications in world events. Please understand that. And that is how Sandeep sir and me would be taking through you. So I know Sandeep sir is an expert on that, and I am a basically layman who does research, but I would be giving the points which I am 100% sure of. So to start off, see, internet works through a web of communication. Now, as Meena ma'am rightly said, there are three layers. One layer is where the open web, where we can see, we go to google.com or we go to any other search site, or we type a website such as youtube.com or something. So basically, we go to a website and we visualize, or we see, or we hear, or we download data. That is how the surface internet works. Now, below that, there are two underground levels. One level is deep web. Now, deep web is a superset of which contains dark web too. Now, what is deep web? Deep web is, there are data of banking multinationals, many corporations, power plant, nuclear plants, and there are many organizations, many big organizations which collect data and all. So that is not accessible to general public through general browser or general internet connection. Yeah. So that is called as deep web. So every bank data, credit card data, and bank, even that, there is secure. That is, that there is nothing, most of the cases are nothing illegal about it. Yeah. Now, deep down there, there is a underground mafia. If I talk in common man language, there is a mafia which operates through dark web. Now, by the name itself, it seems very sinister. And believe me, it is far more sinister than the name it is. Sandeep sir would agree that the things which go on out there are far more sinister. So by the course of this presentation, naturally we'll go through that. So that would be my opening remarks. Over to you, Sandeep sir. थैंक यू सो मच सर. मत बोलिए सर आप मुझे, बट मैं यही कहूंगा. देखो, आपने बिल्कुल सही डिस्क्रिप्शन दे दिया, जो तीन तरीके के वेब्स होते हैं. अब मैं सीधा डायरेक्ट डार्क वेब पे उसके बारे में बात करूंगा. तो सबसे पहले तो हमें ये समझना जरूरी है कि डार्क वेब असलियत में होती क्या है, उस पर क्या क्या चीजें. कुछ चीजें मीना मैम ने बताई हैं और संजय जी ने भी बता दी हैं. डार्क वेब क्या होता है, एक तरीके से जो बहुत ही सिक्योर होती है वैसे तो वो, और उसमें आप जाओगे वो सीधे इस ब्राउजर के जरिए भी नहीं जा सकते आप. उसके लिए आपको अलग से ब्राउजर में, एक ब्राउजर होता है वो आपको डाउनलोड करना पड़ता है. उसके बाद जो होता है, मैं जब मैंने सेशन किया था, जिस सेशन की आप बात कर रही हैं मीना जी, उसमें काफी लोगों ने बोला भी था कि why are you talking about this, because you know young kids also watch YouTube, then they can go in there. Look, that's everybody's responsibility as a parents कि आपको उन्हें बताना है क्या देखना क्या नहीं देखना है. मैं कोई अकेला नहीं हूं, there are a lot of thousands of millions of videos about this, but
a motive to make this video and Meena ma'am as well to aware public about it ki usme kya kya cheeze hoti hain, how these people you know sit behind and do these kind of criminal things or drugs, mafia, child pornography and many other things. अब उसमें क्या होता है, ऑनियन एक बोलते हैं, ऑनियन लेयर्स होती हैं जिससे वो सिक्योर किया जाता है. वहां पे पहले आपको अकाउंट बनाना पड़ता है. अब आपने एक चीज नोटिस की होगी, आप गूगल वगैरह पे जब अकाउंट बनाते हैं यू हैव टू वेरीफाई दिस, बट व्हेन यू गो देयर यू जस्ट राइट डाउन यूजर नेम यू वांट टू चूज एंड यू क्रिएट अ पासवर्ड, दैट्स ऑल. यू डोंट नीड टू वेरीफाई बिकॉज द वेरिफिकेशन प्रोसेस इटसेल्फ वेरीफाई दैट कि आप कहाँ पे है, आपका आईपी एड्रेस, वो सारी चीजें वो रिकॉर्ड कर लेता है जो कि हम एक नॉर्मल वेब में देखते हैं आमतौर पे. वहां पे इसीलिए उसको सिक्योर और बिल्कुल जो माफिया वगैरह के लोग होते हैं वो इसलिए यूज कर सकते हैं. यू कांट ट्रेस देम अगर आप नॉर्मल बंदा चाहे. वैसे तो इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है. व्हेन सेंट्रल एजेंसीज और जो एफबीआई वगैरह जब अपने पे आएंगी तो वो उसको भी कर लेंगी ट्रेस. डजंट मैटर हाउ मेनी लेयर्स यू put it out there. तो लेकिन आम लोगों के लिए जो वैसे भी लोग जाते हैं उनके लिए वो ब्रेक करना आसान नहीं होता. अब उसके अंदर होता क्या है, एक्सपर्ट तो मैं नहीं कहूंगा लेकिन मैंने जब इसके बारे में बात करना था, जब सुशांत सिंह राजपूत के मामले में ये चीज उठी थी कि सुशांत सिंह राजपूत की क्या डार्क वेब पे वीडियो लाइव हुई थी या फिर वहां पे अपलोड हुई थी, देन आई स्टार्टेड टू लुक इनटू इट और मैंने अपने लैपटॉप में इंस्टॉल उस पे वो ब्राउजर भी इंस्टॉल किया और उसके बाद मैंने वहां जाके देखा भी आफ्टर टर्निंग ऑन ऑल माय यू नो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स की उससे, क्योंकि उस पे जाओगे आप वहां पे आपके कंप्यूटर क्रैश भी हो सकता है, आपका डाटा भी चोरी हो सकता है. सो इट्स वेरी सेंसिटिव, यू शुडंट बी गोइंग देयर. तो मैं वहां पे गया था सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए एंड आई लिटरली रिकॉर्डेड द स्क्रीन. आई डोंट नो आई वाज ट्राइंग टू फाइंड दैट कि मैं दिखा सकूं लेकिन मुझे वो मिली नहीं है. लेकिन उसमें मैंने लिटरली दिखाया था कि किस तरीके से आप वहां पे जाइए, कैसे आप लॉगिन कर सकते हैं और उसके बाद वहां पे क्या क्या है. जो आपने बताया चाइल्ड पोर्नोग्राफी और जो क्रेडिट कार्ड डिटेल्स, पेपाल अकाउंट हैक किए हुए, आपको जैसे कि अगर $100 का कार्ड भी लेना है तो आप उसके लिए पे कर सकते हैं $70, $60 समथिंग लाइक दिस. मतलब आपको फायदा ही मिलेगा. ये नहीं है कि वहां पे कोई आपको फ्री दे देगा, वहां पे भी वो पैसे लेते हैं, वो चोरी का माल होता है इसलिए आपको कम में देंगे लेकिन उनकी कोई गारंटी नहीं है. हालांकि वो लिखते हैं कि गारंटी है कि आप वापिस आ सकते हैं अगर काम नहीं करता है, लेकिन अगर आप उससे कुछ पे करने की कोशिश करेंगे यू कैन बी इन बिग ट्रबल एज वेल. अब वो काम कैसे करती हैं, वहां पे काम होता है क्रिप्टो करेंसी से. आप अपने कार्ड से पेमेंट नहीं करोगे, आप उसमें पे करोगे क्रिप्टो करेंसी से. क्रिप्टो करेंसी सबके पास नहीं होती. इंडिया में भी बैन, आई थिंक, आई डोंट नो अभी भी बैन है या नहीं है, लेकिन वो बैन कर दी गई थी. हालांकि अमिताभ बच्चन जैसों ने भी काफी क्रिप्टो करेंसी, वो बिटकॉइन खरीद रखे थे जो उन्होंने 10-12 लाख में खरीदे थे, अब करोड़ों में हो गए हैं वो. और अभी तो फिर से वापस यू नो छलांग लगा दी है, काफी ऊपर चला गया है. तो आई थिंक अमिताभ बच्चन जी को काफी टाइम तक काम करने की जरूरत है नहीं. बट आई थिंक कुछ वो एक्चुअली उनका एक पोस्ट भी आया था, ही वॉज टॉकिंग अबाउट की नॉर्मली आई यूज टू गेट अलॉट ऑफ कमेंट्स ऑन माई ट्विटर पोस्ट, नाउ आई एम नॉट गेटिंग पोस्ट. Obviously, he should know why he's not getting these comments. But anyway, let's don't go into a different topic. But definitely, कुछ लोगों ने, चाहे वो बॉलीवुड से हो या किसी में भी हो, and I'm trying to convey this as much as in Hindi, क्योंकि अभी कुछ लोगों ने मेरे चैनल पे भी कहा था कि please try to explain in Hindi as well. तो वो क्या होता है, वहां पे आप लोग जाएंगे ना ये PayPal से, और जैसे कि बताया क्रेडिट कार्ड इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें जो चीज आपको कहीं और नहीं मिलेगी वो वहां पे मिल जाएगी. मीना जी, एक और इम्पोर्टेंट चीज मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा इस कोरोना काल के टाइम पे, और मेरी बात भी हुई थी जो एक भाई आते हैं हमारे यहाँ पे और वो बहुत काफी रिसर्च करते हैं, मनजीत सिंह डागर, आपने सुना होगा मनजीत सिंह डागर, उन्होंने भी बताया था कि वहां पे इस टाइम पे ऑर्गन की जो डिमांड जो होती थी ना वहां पे कम होती थी, वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है. वहां पे एकदम से ज्यादा अवेलेबल हो गए हैं. एंड हाउ कम इतने एकदम से अवेलेबल हो गए हैं, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कई केसेस सामने आए हैं जिसमें बॉडी भी हैंड ओवर नहीं की जाती है. कुछ छोटे मोटे हॉस्पिटल ऐसे है वहां पे उनके ऑर्गन निकाल लिए जाते हैं. तो ये डार्क वेब जो है ये सिर्फ ये हॉस्पिटल या फिर छोटे मोटे गुंडों इनके लिए नहीं है, जो बड़े बड़े डॉन हैं, बड़े बड़े डॉन, मैं सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहा, आप लोग यूरोप में देखोगे, इटली में देखोगे, जर्मनी में देखोगे, ये जो दाऊद वाऊद आप देखते हो ये चिंदी चोर लगेंगे उनके सामने. ऐसे ऐसे डॉन बैठे हुए हैं वहां पे, ऐसे ऐसे माफिया बैठे हुए हैं. तो वो इतना बड़ा
उनका सिंडिकेट है, ऐसा चलता है। आप वहां पे, मैं ये नहीं कह रहा आपको, मैं आप लोगों को कि आप लोग वहां पे जाएं, लेकिन मैं आपको बस इतना बता रहा हूं, इतना बड़ा बिजनेस है ये, मिलियंस ट्रिलियंस पता नहीं कितने बड़े उसमें चलता है, और क्रिप्टो करेंसी से भी पेमेंट होती है ना, यू कांट इवन ट्रेस क्रिप्टो करेंसी, इट इज अ डिजिटल करेंसी। मैंने भी वहां पे कुछ किया था, वो जो गए सो गए, बट मैं उसमें बिल्कुल नहीं करता हूँ, अब 2 साल हो गए मैं बिल्कुल नहीं जाता हूँ उसमें, बट इट इज वेरी डेंजरस, इट फ्लक्चुएट अलॉट। उसके अलावा आप अपना फंड वंड जो भी यहाँ पे इंडिया में चलता है उसमें कर सकते हैं, लेकिन इसमें किसी ना किसी को तो फायदा होता है। मेरे ऑफिस में भी कई लोगों ने जॉब छोड़ दी उसके चक्कर में, लेकिन फिर वो डाउन चला गया, वो फिर घर पे ही बैठ गए। बट व्हेन वी टॉक अबाउट क्रिप्टो करेंसी एंड दिस डार्क वेब, इनका बहुत ही यू नो गहरा रिश्ता है, और यहाँ पे ऐसी ऐसी चीजें ही होती हैं। और जो बात कह रहे हैं ना आपकी, उसमें डार्क वेब की जो सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर की, देयर इज अ पॉसिबिलिटी बिकॉज मैंने संदीप, आई जस्ट इंटरप्ट यू हियर. Sure, yeah, sure. One point let me just make. See, the most frightening aspect of the, you know, the dark web, of course, is the red room, where live murder and torture, yes, of an individual can be viewed and paid for. These are private viewings by terrorist groups. They do it for torture, torturing people for payment in Bitcoin. They are usually watched by sick people or those who seek revenge. And absolutely, that's how they get their fund as well. Those terrorist organization, वो वहाँ से fund कैसे जुटाती है? वैसे तो बहुत सारे लोग हैं उनको fund देने के लिए, बड़े-बड़े लोग बैठे हैं Bollywood से और लोगों से भी, लेकिन ये एक यहाँ से बहुत मोटी कमाई उनको मिलती है, जो ये क्रिप्टोकरेंसी में डील होते हैं और इस तरीके से रेड रूम, डेफिनेटली देयर अदर डिफरेंट रूम्स एज वेल। और मैंने एक वहां पे वीडियो का दिखाया भी था, वो इट वॉजंट अवेलेबल बट आई कुड शो टू द पीपल की वहां पे एक बंदा था, पता नहीं कहाँ का था, आई डोंट रिमेम्बर, बट आई रिमेम्बर ही वॉज वेयरिंग येलो हुडी, उसके भी मर्डर की जो एक वीडियो थी वो भी वहां पे थी। सो इट इज ट्रू कि वहां पे ऐसी चीजें होती हैं, अगर आप ये सोच रहे इट्स ओनली रूमर्स, इट हैपन देयर। आप लोग उसी से अंदाजा लगा सकते हैं, जब टेररिस्ट वो अमेरिकन पत्रकार को वहां पे बिठा के उसको मार के उसकी सीडी बेच सकते हैं, सो दैट्स वेरी लिटिल थिंग फॉर देम, क्योंकि उनको पता है वहां पे अंदर आएंगे नहीं, कहां से किस बंदे से अपलोड करवाई है, कैसे करवाई है, इट्स वेरी वेरी हॉरिबल एंड डेफिनेटली इट्स वेरी वेरी स्केरी। तो अब मैं जाता हूँ संजय जी के पास, अगर उसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं। मैं बोलना शुरू कर दिया, मैं एक घंटे के ऊपर इस पे बोल सकता हूँ कि इट्स वेरी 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 डेंजरस, और एक ऐसी चीज है जिसके बारे में हमें लोगों को अवेयर भी करना चाहिए। इस बारे में बोलना चाहूंगा, आई वुड स्पीक बोथ इन इंग्लिश एंड हिंदी सो ऑल द स्पीकर्स कैन मेक इट आउट। सी, अगर हम लोग इसकी उत्पत्ति पे जाते हैं, ठीक है, तो पहले चलते हैं उत्पत्ति कैसा है। मैं जो नॉर्मली हूँ, मैं हमेशा होलिस्टिक पिक्चर देखता हूँ कि इंडिविजुअल एक्शंस क्या है वो तो दूसरी बात है, वो तो होती रहती है, लेकिन अगर आप उत्पत्ति और होलिस्टिक पिक्चर, अगर पूरा आपको चित्र समझ में आए तो आप आगे क्या होगा इसको समझ सकते हैं और इसका इंपॉर्टेंस क्या है जान सकते हैं। तो इसका जो उत्पत्ति है, द ओरिजिन ऑफ दिस डार्क नेट इज बेसिकली एट्रिब्यूटेड टू अमेरिकन नेवी, राइट? नाउ वेयर हैव वी हर्ड दैट अमेरिकन्स वेयर इन्वॉल्वड इन इंटरनेट? बेसिकली द इन्वेंशन ऑफ इंटरनेट इज बाय अमेरिकन आर्मी ओनली, दैट वाज कॉल्ड एज आर्पानेट। सो द ओरिजिन ऑफ इंटरनेट एंड डार्क नेट बोथ आर एट्रिब्यूटेड टू अमेरिकन डिफेंस। नाउ लेट मी लॉजिकली गो टू व्हाई। होता क्या है कि this is a fact that US army or FBI or federal agents were involved in drug trafficking, human trafficking and money laundering across the world, in South America, in Gulf parts. The reason being, they want to change the politics, they want to give money to the terrorists and social upstrife ya NGO wagera karke usse paise ghusate hain, trafficking karte hain. So there are various reasons. So the objective of US army or US government or US agencies is building up networks where they can smuggle in drugs, pornography or any other thing which is banned in common human knowledge. They can trade in that and they can make money, number one, and they can have power over people. The policy makers, the ministers, the prime ministers, the presidents of the countries, they can have power over them. Now that is the broader sense. Now coming to जैसे हम लोग सुशांत सिंह राजपूत का मर्डर का बात कर रहे थे, so although I have not seen the video,
it is highly probable that it might have landed there because there would be a link. I will tell you how the link establishes with Bollywood. See, traditionally, Bollywood was always known to be a hoarder of black money, where money from outside came into India. और वो मूवीज में डालते थे माफिया लोग, ठीक है, और मूवी में वो लोग टर्न आउट होके वाइट करके, उसका मैकेनिज्म इज वेरी वेरी सिंपल. बेसिकली आई हैव 1 crore ऑफ ब्लैक मनी विथ मी आउटसाइड ऑफ इंडिया, आई पे समवन इन दुबई 1 crore ऑफ रूपी, थ्रू हवाला ट्रांजेक्शन दैट 1 crore ऑफ रूपी माइनस कमीशन वुड बी हैंडेड ओवर टू अ प्रोड्यूसर हियर, से मिस्टर एक्स. दैट प्रोड्यूसर वुड टेक दैट एक्स माइनस वाई अमाउंट, दैट इज माइनस कमीशन, एंड इन्वेस्ट इन सम मूवी. Yeah. Now, when you invest in some movie, what is the trick part is, see, movie is one place where the money comes directly from the public. Yeah. So there is no trail of transaction. So main koi movie theater pe laga diya, movie chala nahi chala, to hum log jo 300 crore 400 crore 500 crore ka movie dekhte hain, mere hisab se wo sab fraud hai. Koi jata nahi in logon ka movie dekhne ke liye, itna log koi jate nahi hai. और कोई बुढ़ा 65 साल का बैठ के रोमांसिंग कर रहा है, नो वन गोस टू थिएटर टू मूवी, जितने जाते हैं उससे ज्यादा दे शो के भी आया है, सो दे मेक इट 300-400 crores एंड दे गेट दिस मनी, पे टैक्स ऑन इट एंड दे मेक इट वाइट. नाउ दिस इज गोइंग ऑन एंड दिस इज गोइंग ऑन. नाउ वन थिंग व्हिच हैज अटैच्ड इटसेल्फ टू दैट इज बिटकॉइन. नाउ व्हाट इज बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी? सी, नो वन नोज व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी और हु ओन्स दोस कॉइंस. बेसिकली दोस पीपल जिसको नहीं मालूम है, मैं बोल दूं, जैसे हम लोग के यहाँ रुपया करेंसी है, यूएस में यूएस डॉलर है, तो दुनिया भर में आजकल बहुत सारी कंपनियां, बहुत सारे लोग और कितने देश में भी ये लोग मानने लगे हैं कि इंटरनेट में एक करेंसी मिलती है रुपए के जैसा, जिसको बिटकॉइन बोलते हैं फॉर एग्जांपल, उसका एक ट्रेड नेम है बिटकॉइन. तो कोई भी बिटकॉइन दे सकता है, ले सकता है. बिटकॉइन कैसे मिलेगा आदमी को? आदमी जो है पैसा दे के, इंडियन रुपी हो यूएस डॉलर हो, पैसा दे के वो बिटकॉइन परचेज कर सकता है. मिस्ट्री ये है कि बिटकॉइन कौन ओन करता है, ये आज तक किसी को नहीं मालूम है. ठीक है, तो आते हैं हाउ टू कनेक्ट दिस बिटकॉइन टू अवर बॉलीवुड. सो नेचुरली व्हेन देयर वाज अ हवाला, देयर वाज मनी, एवरीथिंग, सो बिटकॉइन इज वन थिंग व्हिच इज गेनिंग इन अप्रिशिएशन. मतलब आज अगर मैं 100 रुपए का बिटकॉइन खरीदा तो उतने 100 रुपए का वैल्यू सोने के जैसा कल जो है 200 रुपए बन जा रहा है, तो मेरा बैठे बैठे मुनाफा हो रहा है. इसलिए मिडिल क्लास फैमिली बहुत लोग उसमें घुसे हुए हैं. लेकिन आई वुड ऑल्सो एडवाइस दैट इज प्योर गैम्बलिंग. नेचर का रूल है, जहां पर ग्रीड और गैम्बलिंग घुसा वहां पर लॉस होके निकलना है. जो get out of it, please get out, don't be greedy, only the greedy people suffer. Our Indian system is very very clear about that, greedy people suffer, so please get out. Now coming to Bitcoin and Bollywood, now if Hawala is one where it can be traced, because Hawala channel is very old, although because of corruption they are not getting hold, but Bitcoin is virtually impossible to trace because the technological level which they go into hiding this transaction is very very high. और बाहर कोई अकाउंट में कहीं पर कोई बिटकॉइन रखेगा, जो संदीप जी बोले, ओनली द बिटकॉइन ओनर नोज वेयर इट इज स्टोर्ड विद अ पासवर्ड. अपार्ट फ्रॉम दैट ओनर, नो वन इन दिस वर्ल्ड कैन गेट होल्ड ऑफ दैट बिटकॉइन. दैट इज हाउ द सिस्टम इज मेड. नाउ कमिंग टू दिस बॉलीवुड, सुशांत सिंह राजपूत और रेड रूम, एंड रेड रूम जैसे बोल रहे थे, आई वुड मेक दिस सुशांत सिंह राजपूत वीडियो पार्ट ऑफ दैट. संजय हियर, आई विल जस्ट मेक अ स्मॉल इंटरप्शन. संजय, सी, व्हेन यू रिमेंबर व्हेन द प्राइम मिनिस्टर came out with demonetization. Okay. Why did he come with demonetization? Because he wanted to remove certain notes. Okay. Because there was a lot of money laundering going happening. Okay. Systematically, this is something we have to praise our prime minister for, is that he made it digital currency. Now, every time I don't look, I have to look at my bag if I need to pay some money. I have my card. Okay. And all the transactions can be checked by anybody. So he has, at least here is a prime minister who has brought in transparency, you know, in what are the dealings. And this is exactly the opposite when you say in bitcoins, so that nothing can be shown. Everything will be hidden, you know. So the way, you know, dharma and adharma work. Yep. Please continue, Sajjatya. Yeah. So coming to this, so Bollywood might be involved. And please remember, Sushant, as far as I have researched, Sushant was very intelligent. He was working on this AI part also. Yeah. So somewhere I think he also knew about this technology, and somewhere he would be working on cryptocurrency or blockchain or AI. Those are all linked actually. And in today's world, those are all linked. So he might be using those technology. And I think that might give an angle of international dark web mafia getting into this. I am not sure, but yes, there is a probability. We cannot deny that there is a probability. Now talking about red rooms.
Now, what happens in red rooms is basically, as you said, one is hostage situation where kidnappers who kidnap, number one, and torture and ask for ransom. And number two, see, humanity perversion of viewing porn or pedophilia is deep ingrained. People go to many lengths to view this. So a common person might not be able to gauge the pervertness which goes in. But especially if you see the Europe and America, where relatively they are better off materially, financially speaking, they are very much, we can find traces of pedophilia, murders, and people spending on that. Because if you see the number of serial killers which are found in Europe or America is very, very high. Now, there's a different reason to that. We can have a long debate on that also. Serial killers is one topic which I am also interested. We can take on that some other day. Absolutely. So so those types of things go on internet, and it is very, very money earning. After Sandeepji comes in, I would give examples of two marketplaces in deep web, how big it was and how it was taken down, and the intricacies how it goes on. Yeah, Sandeepji, please. Sanjit, just one question. What the viewers is asking is that this, is it connected with the Illuminati? Yes, I would think so, because in my opinion, there is nothing in this world which can be that largely operated without any Illuminati sanction. Yes, Sandeep. Absolutely. Jo aapne question pucha hai, definitely it's connected to those Illuminati. Aur aapko pata hai ki Illuminati mein yahan pe kaun hai? जो उसका एलाइट मेंबर है बॉलीवुड में, है ना? तो आपको पता ही है कौन नवाब है बॉलीवुड में, इंडस्ट्री में, तो वो एलाइट मेंबर है और काफी लोग एंट्री के लिए. अच्छा, देयर वाज अ वन इंटरेस्टिंग थिंग व्हिच समबडी सेड कि अगर आपको वहां का मेंबर बनना है तो यू नो देयर इज अ नंबर एंड समबडी कैन कॉल. आई डिडंट इवन रिस्पोंड टू दैट मैसेज, बट अ लॉट ऑफ पीपल डूइंग दिस. They don't even know what is Illuminati. For them, it's, you know, very fancy, or, you know, it must be something exciting, but they don't know once they get into it, what's going to happen. Same like when people try to get into Bollywood and then, oh, bas ek chance mil jai. And when the casting couch happen, and then people like, you know, Kangana Ranaut, she has already expressed ki wo kahan se nikal ke aayi hai, usko bhi kya sabit karne ki koshish ki gayi thi when she was too much into these, you know, drugs and stuff, she admitted it. ठीक है, तो dark web पे जब हम वापिस जाते हैं and dark red room as संजीत जी mentioned, definitely, देखो जो वहां पे kidnapping हो गई, murder हो गया, murder की चीजें तो आप लोग अभी फिलहाल बंगाल में भी देख रहे हैं. किसी ने मेरे पास वीडियो भेजी थी, ऐसे सर रख के तलवार से काट रहे. तो if they can show these kind of videos dark web पे, the only benefit they get is money. And why they, क्यों उन उसको फायदा क्यों नहीं उठाएंगे वो इसका पैसों का फायदा क्यों नहीं उठाएंगे? तो definitely they do that there. और सुशांत सिंह राजपूत के उसमें, yes, I admitted there is a possibility, but मुझे जो ज्यादा चीज जो लगी थी वहां पे कि I don't think कि सुशांत सिंह राजपूत का, I'm not 100% convinced, I'm like in 60-40 कि 60% yes हो सकती है, 40% no, क्योंकि जिस हिसाब से जो चीजें हुई थी ना, ऑल ऑफ ए सडन दिशा सालियान ने कॉल की थी और सुशांत सिंह राजपूत को, और फिर एकदम से ऐसा दिखाया गया होगा बॉलीवुड एक्टर का, क्योंकि यू नो ही इज ए नॉन फेस. तो अगर जो वहां पे वो चीजें दिखाते होंगे वो ऐसे दिखाते होंगे, किसी को भी पकड़ के यू नो मार डाला, पता नहीं कौन से देश में कौन किसको जानता होगा, नहीं जानता होगा, बट सुशांत सिंह राजपूत को जानने वाले बहुत सारे लोग होंगे. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट की अदर मूवीज, बट डेफिनेटली टॉकिंग अबाउट MS धोनी, जो जिसकी वजह से MS धोनी छिछोरे, बट MS धोनी वॉज द बिगेस्ट वन. तो वहां पे जानते होंगे why they will take chance of, you know, showing his murder there, क्योंकि वो तो इस हिसाब से चलते हैं ना, अपनी तरफ से पूरी प्लानिंग कर ली है. वी नो मोडस ऑपरेंटी एक ही है, और भी लोगों को इन्होंने बॉलीवुड में पहले भी इन्होंने मौत के घाट उतारा, उसको भी इन्होंने सुसाइड साबित कर दिया है. अगर इनको दिखाना ही होगा तो फिर तो दिशा सालियान का भी इन्होंने कुछ किया होगा. But no, I don't think ki Sushant Singh Rajput ki, I'm not that convinced 60% on that side ki ho sakti hai, kyunki agar aisi koi cheez hai aur CBI ne agar recover wagera kar li hogi, circumstantial evidence gaye bhaad mein, wo seedha seedha wahan pe dikh jayega kaun log the, kisne mara hai,
कैसे मारा है, सीधी सीधी चीजें सामने आ जाएंगी, वो अब तक सामने आ चुकी होती। हालांकि सर्कमस्टेंशियल एविडेंस पे भी काम कर रहे हैं वो लोग, और उनके पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन है एज फार एज आई नो। बट डार्क वेब की जब हम बात कर रहे हैं, और यहाँ पे सिर्फ बॉलीवुड का नाम नहीं, इवन पॉलिटिशियंस दे नो। डीमोनेटाइजेशन की जो आपने बात की है, इट्स नॉट जस्ट कि वो उनको इस तरीके का यू नो जो पैसा ये लोग कमाते थे, वो जो नकली नोट थे वो, नॉट जस्ट टू ब्रिंग द डिजिटल करेंसी। मैं सच बताऊं ना, मुझे याद भी नहीं है कितना टाइम हो गया, मेरे पास एक नोट भी होगा यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में मैंने कैश रखा हो। एवरी सिंगल ट्रांजेक्शन, इवन इफ आई स्पेंड $2 समवेयर, टैप इट। कई बार चाइनीज शॉप पे जाते हैं, वो बोलते हैं मैक्सिमम मिनिमम $10, क्योंकि उनको वो पे भी करना पड़ता है। बट ओवरऑल इट्स ऑल डिजिटल, एवरीथिंग डिजिटल। ये जो लोग इस चीज के ऊपर आवाज उठाते हैं ना, ये लेफ्टीज, क्योंकि अभी वो सरकार में नहीं है और किसी तरीके से वो पैसा नहीं बना सकते, इन्हीं चीजों से वो पैसा बना सकते हैं। हवाला का जिक्र किया संजय जी ने, डेफिनेटली हवाला के जरिए जो बॉलीवुड की तरफ से वहां पे पैसा आता है, आप लोगों को मुझसे ज्यादा पता होगा, लेकिन डेफिनेटली वो इस तरीके से ही वाइट करते हैं। ऑल्सो वहां से जो अर्निंग होगी ना, जो दर्शकों से, ऑडियंस से अर्निंग होगी, उसमें भी प्रॉब्लम है, क्योंकि उसमें भी टैक्स देना पड़ेगा। इसलिए इन्होंने एनजीओ नाम की एक सुविधा है, उसका ये खूब फायदा उठाते हैं। और आपको पता ही होगा 2007 में जब ब्लैक बक और फिर उसके बाद गाड़ी भी चढ़ा दी थी, तो किसी ने बहुत ही इनको सुझाव दिया होगा सलमान खान को, एनजीओ नाम की एक चीज होती है उसको शुरू कर लो, बाकी चीजें हम लोग अपने आप देख लेंगे, 10-20 लाख रुपए हमें महीने की सैलरी देना, आपके करोड़ों रुपए हम बचवा देंगे। क्योंकि किसी के पास हिसाब है ये लोग कितने पैसे देते हैं, कितना टैक्स भरते हैं। ये कहते हैं कि अपने मूवी का ज्यादातर हिस्सा ये उधर एनजीओ में दे देते हैं। एनजीओ के ईडी को वहां पर रेड मारनी चाहिए, एवरी सिंगल एनजीओ रन बाय एनी बॉलीवुड सेलिब्रिटी प्रोड्यूसर डायरेक्टर, उसकी जांच करो, देखो अरे भैया इनके तो घर बिक जाएंगे, ये तो मैं तो कह रहा हूं ये कपड़े तो इन्हें कोई नहीं खरीदेगा, सब कुछ बिक जाएगा अगर उस पे आ गए तो। घर में ये इनको जो जी खाना पहुंचा रहे हैं ना आजकल झूठ मूठ का, उन्हीं के साथ कहेंगे भैया खाना है जो हमें बता देना, हम सो रहे हैं, ऐसी हालत हो जाएगी इन लोगों की। तो डेफिनेटली इट्स अ बिग नेक्सस। आपके पास जाता हूं मीना जी फिर से। हां जी, आई वांट टू आस्क बोथ ऑफ यू वन क्वेश्चन नाउ। सपोज हां जी, इफ सुशांत डेथ वाज यू नो टेलीविज्ड through dark web, okay. can it be stored for lawmakers to retrieve it if they desire? The only possibility is if somebody is recording the screen, ya mobile mein kar raha hai ya fir apne monitor mein, laptop mein, jahan pe bhi dekh raha hai, because these are the live ones. I don't think they record, jo bana raha hai usko, jo us time pe kar raha hai, definitely they could have been recorded, but I don't think they wo वेब पे डालेंगे, क्योंकि इट इज डेंजरस। वो बेशक वहां पे लेयर्स होती हैं, दे वोंट टेक रिस्क ऑफ यू नो पुटिंग इट आउट देयर। उनको बेचनी तो है नहीं, ऐसा तो है नहीं किसी को बेचनी है। अगर किसी ने उनको कॉन्ट्रैक्ट भी दिया होगा इसको मारना उसको मारना है, तो डेफिनेटली उन लोगों ने देख ही लिया होगा, टाइम सेट कर दिया होगा, इतने बजे भैया इतने बजे हम टेलीकास्ट करने वाले हैं, आप लोग बैठ के देख लेना। तो आई डोंट थिंक कि वो लोगों ने रिकॉर्ड की होगी, जिन लोगों ने देखी है वो, और वो जो रूम होता है ना वो, अगर सुशांत सिंह राजपूत के ऊपर भी अगर उन्होंने किया होगा, तो there must have been only specific people who had access, क्योंकि जो ये वेबसाइट भी बनती है ना जहां पे आप लॉगिन करते हैं, वहां पे भी लिमिटेड नंबर्स होते हैं, कि जैसे कि एक वेबसाइट बना दी है वहां पे डार्क वेब पे, यहां पे 1000 यूजर्स आ सकते हैं या 10,000 यूजर्स आ जा सकते हैं, उसके बाद अगर आप लॉगिन करने की अकाउंट बनाने की कोशिश करते हैं, वो आपको बता देंगे कि दिस इज फुल, या जो भी वेबसाइट का जो भी मैसेज आता है। तो उन्होंने वो क्रिएट किया होगा कि इसमें सिर्फ 10 मेंबर आ सकते हैं, 10 मेंबर में वो भी जो सुशांत सिंह राजपूत से नफरत करते थे या जो चाहते थे कि उसको एलिमिनेट किया जाए, तो इस तरीके को गया। आई डोंट थिंक कि और किसी के पास वो होगी। संजय जी आप बताइए। या यू नो व्हाई आई एम आस्किंग यू संदीप एंड सज्जत इज दैट देयर वाज वन पोस्ट, अ ट्विटर पोस्ट वेयर दे सेड यू नो लाइक अ पीस ऑफ पोएट्री यू नो, सो व्हेन दे हैड सुशांत इन देयर हैंड्स, फर्स्ट दे सेड like in MS Dhoni, you know, cricketer, break his leg. His leg was broken. Okay? So, they went on, you know, kept on saying things like that. And finally, they said, now let us choke him with his own dog's belt. मैं आपको बताता हूँ इसकी सच्चाई। इसकी सच्चाई मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि देखो, now I know, we have talked about all of these things. This is a theory.
अब मुझे पता है कि किसी और का मर्डर हुआ, फॉर एग्जांपल गुलशन कुमार, अब मैं कह दूं गुलशन कुमार के भी डार्क वेब का वो टेलीकास्ट हुआ है, एंड आई विल टेल यू हाउ। वहां से हमने देखा कि एक बंदा उधर से आ रहा था, चार कैमरे थे हमारे पास, एक उधर से आया, दो उधर से आया, उन्होंने इस तरीके से गोली मारी। एवरीबडी नो अबाउट दिस। अब यहाँ पे एक एक बच्चे को पता है, एवरी एसएसआरियन नोज दीज थिंग्स। अगर मैं यहाँ पे थ्योरी बनानी शुरू कर दूं कि लोग मुझे कहें इसको सब चीजें पता है, इट इज ऑल थ्योरी। इफ देयर इज एनी वीडियो, नो वन हैज सीन इट। संजय जी, जो संदीप जी बोल रहे हैं, सी द चांस ऑफ इट बीइंग अ डिकॉय इज वेरी वेरी हाई। होता क्या है कि ये सब केस में, हाई प्रोफाइल क्राइम्स में, जो टॉप लेवल के लोग होते हैं वो लोग चार पांच थ्योरी, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जैसा छोड़ देते हैं मार्केट में, जो कि बहुत ही उत्पटांग लगेगा लेकिन लोगों को मजा आएगा, और ये सब बोल के लोग जो है उस पर नाचेंगे, और कुछ दिन के बाद क्या होता है ना, दे वुड डिस्क्रेडिट बाय गिविंग आउट के यार देखो दिस गाइस हैव गॉटन टू समथिंग लाइफ, सो दिस गाइस आर इन एनी केस मैड गाइस, सो डोंट लिसन टू देम। दीस टैक्टिक्स इज वेरी हाईली यूज्ड इन ऑल दिस हाई प्रोफाइल केसेस वेयर हाई प्रोफाइल क्रिमिनल्स आर इंक्लूडेड। So there is a very, very good chance that this is a decoy to discredit the people who are genuinely concerned. Honestly, उसके पीछे भाग जाते हैं, फिर बाद में people say कि no, this is a cock and bull story. So these guys don't know, have any IQ at all. So let them, let us discount them. Now coming back to this dark web, I will start again. See, dark web is not all bad as we are speaking. See, it has its own purpose. अगर if I come back a little bit out of this bad thing. What has happened is dark web का use और एक जगह पे भी है, जहाँ पर journalists या जो लोग countries जहाँ पर बहुत control बहुत ज़्यादा है, where people cannot talk about, तो usually journalists store their data on dark web so that the government cannot recover the data and see what they are investigating. So that is how it is used. Now अब journalist जब करता है तो उसके लिए payment भी कहीं पर कहीं से पैसे आएगा, अगर information transfer किया तो वो व्हाइट में नहीं होगा, तो फॉर गुड पर्पसेस आल्सो दिस माइट बी यूज्ड। आई विल टेल यू व्हाई इट इज कंसीडर्ड डार्क वेब केम इनटू पिक्चर और लोग इतना हैक करते हैं या जाते हैं, कि डार्क वेब इज बेसिकली मैनेज्ड बाय पीपल हु हैव आईटी इंक्लिनेशन, देयर आईक्यू लेवल और देयर इंटेलिजेंस इज हायर देन अ रेगुलर ह्यूमन बीइंग। तो वहां पर क्या होता है कि बिकॉज एंड साइकोलॉजिकली जो लोग इंटेलिजेंट होते हैं दे ऑलवेज गो आउट फॉर अ स्टिमुलेशन, उनको दे नीड समथिंग चैलेंजिंग, ठीक है। So this danger of police or government agencies catching up with them is something is like a drug junkie. So they, even rich people, and it's not only for money, even rich technocrats who are involved into this, they go into that, they make marketplaces. If people would not have heard the first Hindi mein bhi baat bolte hota kya hai ki jo pehla dark web ka first jo marketplace bolte hum log, जो फेमस था वो सिल्क रूट करके एक साइट था। तो सिल्क रूट जो साइट था उस पे बेसिकली आपका ड्रग्स वगैरह मिलता था, या संदीप जी बोले क्रेडिट कार्ड मिलता था, या आपका करेंसी मिलता है सस्ते में, या फिर पासपोर्ट मिलता है अलग कंट्रीज का, ठीक है, वो लोग फ्रॉड बना और आइडेंटिटी कार्ड मिलता है, तो ये ऑन हुआ था। लेकिन वो अराउंड 200 मिलियन के आसपास का पर एनुअल उसका टर्नओवर था, ठीक है। अब मजे की बात यह है कि सिल्क रूट वाला पकड़ा गया, ही इज इन स्टिल इन जेल, यूएस में है, अभी जेल में भी है, एंड फॉर लाइफ। नाउ देयर वाज अनदर मार्केट व्हिच केम अप एक्चुअली व्हिच बूम ड्यूरिंग बिटकॉइन बूम, और उसका बूम एक साथ ही था, व्हिच वाज अल्फा मार्केट। अगर आप लोग जानते नहीं, दे कैन गो फॉर अल्फा मार्केट। नाउ अल्फा मार्केट वाज 200 टाइम्स बिगर देन दिस सिल्क रूट, एंड द बिजनेस व्हिच वाज डूइंग, दे वर डूइंग वर इनटू बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स, यूएस डॉलर्स, ठीक है। तो ह्यूज मनी, ड्रग्स मिलता था, वेपन्स, इंफॉर्मेशन, क्रेडिट कार्ड, एवरीथिंग देयर। बेसिकली होता क्या है कि ये लोग सेटअप करते हैं अपना सर्वर, उस पर कोई भी, जैसे अमेजोन में कोई भी वेंडर जाके बेच सकता है, सो लोग वहां पर जाके अपना सामान बेच सकते हैं। वहां पर कॉन्ट्रैक्ट किलिंग का भी लोग बोलते हैं कि वहां पर है कि पीपल कैन गो फॉर कॉन्ट्रैक्ट किलिंग, दैट इज ऑल्सो वन पार्ट, क्योंकि वहां कोई ट्रेसेबल नहीं है और पेमेंट होगा बिटकॉइन में, तो किसी को नहीं मालूम किसी को पैसा आया, किसी का पैसा गया, एंड ये सब तब बड़ा जब, क्योंकि अगर आप देखोगे थाईलैंड में सेंटर ऑफ ऑल दिस वाज थाईलैंड डिड नॉट हैव ए लॉ, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है या यूरोप का है, थाईलैंड डिड नॉट हैव ए लॉ ऑफ गवर्नमेंट कलेक्टिंग इंटरनेट डेटा ऑफ इट्स सिटीजंस। सो दैट इज वाई ये अल्फा मार्केट का जो अलेक्जेंडर कैश करके था, ठीक है, तो वो थाईलैंड से ऑपरेट करता था, वो थाई लेडी को भी मैरी किया था, उसका उसका जो आई वाज सीइंग द पुलिस रिपोर्ट,
He was using $30,000-$40,000 on one of his dinners. उसका जो regular dinner होता है, $30,000-$40,000 dinner पे spend करता था. $30,000-$40,000 dinner मतलब मेरे हिसाब से कितना 3-4 लाख का कम से कम होगा एक dinner का. तो उतना पैसा था उसके पास. And he was his IQ was 142. तो average IQ जो माना जाता है good better than others is around 130. His IQ was 142. He was very intelligent. वो Canadian citizen था. तो the most of the people who are managing this business are highly technological intellectuals. More money is naturally there. Once they earn money, they start enjoying it. But I would say money ke ilawa, there is a criminal aspect which gives them a risk factor. So ye human ka nature hai. Jo log bungee jumping karte hain ya cliff jumping, they do that. Yes, yes. Then I think someone, I can pitch in later also if someone wants to say something. No, it's okay. Great. Keep yeah. going. Yeah, ठीक है. तो से तो अल्फा मार्केट का जो अलेक्जेंडर कैश था, तो इसको एज मीनामा वाज सेइंग 10 कंट्रीज एंड इंटरपोल केम टुगेदर. हु आर दोस कंट्रीज? यूएसए, यूके, जर्मनी, कंबोडिया, तो एंड इंटरपोल एंड थाईलैंड पुलिस. सो 10 पुलिस ऑफ 10 कंट्रीज बहुत दिन रिसर्च करके डिटेक्टिव वर्क करके उसको पकड़े. आई विल टेल यू हाउ आल्सो दे कॉट इट. इट इज वेरी वेरी एसेंशियल फॉर दोज हु वांट टू गो इनटू दैट. प्लीज डोंट गो इनटू दैट. सी व्हाट हैपेंस, व्हाट हैपेंस इज जो लोग इंटरनेट में काम करते हैं, एवरीवन स्टार्ट्स विद सम आईडिया और समथिंग अदर. नाउ दिस अल्फा मार्केट मार्केटप्लेस वाज वर्किंग लाइक, सी आई एम अ वेंडर, आई गो टू अल्फा मार्केट, आई रजिस्टर मायसेल्फ. सो आई वुड गेट एन ईमेल, रजिस्टर्ड ईमेल, रजिस्टर फर्स्ट रजिस्ट्रेशन ईमेल. नाउ दिस ईमेल वाज कमिंग फ्रॉम अ अल्फा 02 pimp91@hotmail.com ID. Now, after much research, these agencies found out this ID was made in somewhere in 1992 by this Alexander Keza guy when he never thought about this dark web, which was not even invented then. So, जैसे लोग होता है ना, पहले पहले जाके हम लोग कोई ईमेल आईडी क्रिएट करते हैं फालतू का, ये सब चैटिंग करने के लिए, ये के लिए, उसके लिए. तो he created some ID like that and somehow after 10-12 years remembered to ऐसा एक ID है मेरा, I can use that in AlphaNet, Alpha Market. तो छोटा करके वो स्टार्ट किया था, बस छोटा क्रेडिट कार्ड पे इन्फॉर्मेशन बेचेगा और आपका आईडी कार्ड बेचेगा या फिर हैकिंग का टूल बेचेगा, ठीक है. लेकिन वो बड़ा होते होते उसमें ड्रग्स, गन्स और क्रिमिनल एक्टिविटी बहुत कुछ घुस गया. वो बिलियन से बिलियन डॉलर का बिजनेस बन गया एंड वो आईडी को कंटिन्यू करता रहा. वो सोचा कि कोई मेरे को कभी पकड़ेगा नहीं. तो दीज गाइज एक्चुअली कॉट होल्ड ऑफ हिम थ्रू दैट आईडी, बिकॉज वो हॉटमेल में कहीं पर 91-92 में वो आईडी में कहीं पर लॉग इन करके चैट किया था. This is how he got caught. And incidentally, uska arrest ke baad, apparently, he got life sentence without parole. Aur ek saal ke andar, apparently, officially, he committed suicide in the jail. Ab suicide kiya, ya maar diya gaya, ya fir usko witness bana ke usko witness protection mein bhej diya gaya, that is a doubtful issue. In my case, he would be witness protection mein chala gaya hoga after saying that, declaring that he is dead. So, this is how the story is. So, it might seem very, very good. Money might come. The objective are both money and thrill of it, but the end Bhagwan ensure karta hai, they meet. Yadar sir, Sandeep ji, yeah. नहीं नहीं बिल्कुल कह रहे हैं. इसमें क्रिमिनल माइंड, उनका क्रिमिनल माइंड तो होता ही है. कुछ लोग इंजॉय करते हैं. फॉर एग्जांपल अगर बॉलीवुड में हम देखें, जैसे महेश भट्ट है या और कोई भी लोग है, पैसे की कोई कमी नहीं है. क्या करना है इनको, पैसा, एज देखो. तो ऐसे जब पैसे की भूख खत्म हो जाती है ना कुछ लोगों में, तो वो सोचते हैं कि अब क्या करें. तो लोगों को टीज करने में मजा आता है ऐसे लोगों को, चाहे वो उसको प्रताड़ना दे, चाहे उसको मारे या कुछ भी करे, तो ऐसे लोगों को मजा आता है. और इसके लिए भी वो करते हैं कुछ. तो जो अपने कुछ भी दुश्मनी निकालने के लिए कॉन्ट्रैक्ट किलिंग का काम दे दिया. लेकिन अभी जो इस पे ज्यादातर हो रहा है ना, वो ऐसे ऐसे लोग, अमीर लोग, चाहे भारत में ही नहीं कह रहा मैं, अमेरिका, यूरोप, यहाँ पे ज्यादातर लोग जो साइकोपैथ होते हैं, इस तरीके के लोग ज्यादा इन सर्विसेज को यूज कर रहे हैं. और जैसा कि आपने बताया, वो सिल्क रोड वाली बिल्कुल सही है. और उसके बाद जब मैंने वो वीडियो बनाई थी, तो उसमें एक और किसी ने सिल्क रोड करके ही कुछ, सिल्क रोड 2 करके कुछ और भी खोल दिया है. हालांकि वो इतनी पॉपुलर नहीं थी, मैंने वो दिखाया भी था लोगों को. तो वो सिल्क रोड 2 करके ऐसा कुछ था, वो इन्होंने खोल लिया है दोबारा. तो इस तरीके की चीजें आती रहती है. जो नॉर्मल अगर आप खोलेंगे ना, और बाकी की चीजें, उसमें आपको ये सब नहीं दिखेंगे, गन वगैरह. उसमें क्या दिखेगा आपको? ड्रग्स वगैरह. अब लोग सोच रहे होंगे कि अगर हम ड्रग्स वगैरह खरीदते हैं, तो जब वो ड्रग्स देने आएंगे तो क्यों नहीं पकड़े जाएंगे? तो वो भी वो डिसाइड करते हैं. तो वो क्या करते हैं, या तो आपको वो पहले तो आपकी डिटेल सारी ले लेंगे कि एड्रेस वगैरह या क्या क्या चीजें ले ली है. अब वो
कई बार ये भी सुनने में आया है कि वो आपके लेटर बॉक्स में किसी तरीके से डाल जाएंगे। वो इतनी बारीकी से अगर एड्रेस भी दिया है तो वो सारी चीजें देखते हैं कि कहीं पे कैमरा तो नहीं है, क्या नहीं, या फिर किसी के हाथ भिजवा दिया। मान लो अगर भाई किसी ने ड्रग्स ले ली किसी से। हाँ जी बोलिए बोलिए संजय जी। ना ना आप पता बोलिए फिर मैं बोलूंगा। यहाँ पे पॉइंट रिकॉर्डिंग करके कैसे होता है आप बोलिए। ओके ओके ओके। तो जो यहाँ पे मैंने देखा है ऑस्ट्रेलिया में, जो जिसने मुझे बताया है, जो इसमें जैसे आपने बताया ना कई लोग होते हैं बहुत शातिर, तो एक ऐसा शातिर मेरा दोस्त भी जिसको मैं जानता हूँ, जो बिटकॉइन, सिर्फ बिटकॉइन से उसने एक घर खरीद लिया है यहाँ पे, मतलब 4-5 करोड़ का, और अभी भी वो उसने सिर्फ 5 लाख रुपए से शुरू किया था, वो उसने पहले महीने में ही निकाल दिया। ऐसा जो जिन लोगों का दिमाग होता है वो करते रहते हैं। हमारे जैसे जाएंगे वहां पे $10,000 उसमें डाल दिए एक महीने में वो जाके, और फिर वहां पे रोते रहेंगे क्यों मैंने इसमें पैसे डाले। तो हम लोगों की मेंटेलिटी ये होती है, वो ऐसे लोग होते हैं जो उसमें डालते रहते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो ड्रग्स की बात मैं बता रहा हूँ, वो क्या करते हैं, जैसे आपके उसमें लेटर बॉक्स में डाल दिया या फिर किसी के हाथ पे, अगर किसी ने $10,000 की ड्रग्स खरीदी, वो छोटा सा पैकेट होगा, उसमें किसी को बोल दिया कि काफी ड्रगी वगैरह भी घूमते रहते हैं जिनके पास घर नहीं होता, यू नो खाने के लिए भी आपको दिख जाएंगे यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया अमेरिका में, माइट डू यू हैव अ कॉइन, सिंगल एक एक $2 के लिए वो ऐसे खरीदते, उनको बोला ये ले $100 तुझे क्या करना है, बस ये वहां पे डालना है, पुलिस उनको पकड़ ले, क्या पकड़ेगी, क्या कर लेगी, उनके पास से कुछ नहीं मिलना है। तो ऐसे लोगों से भी वो काम करवाते हैं, चाहे वो घर पे दिलवाना हो या कहीं पे दिलवाना हो। वो क्या करते हैं, वो बड़े ही शातिर होते हैं, डिटेल्स ले लेते हैं। अब तूने पैसे दे दिए, मुझे ये डिटेल्स चाहिए। ब्लैकमेलिंग भी होती है, यहां तक कि आपने देखा होगा कई बार अमेरिकन मूवीज में, वो आपका लैपटॉप कंप्यूटर हैक कर लेंगे और वहां से आपको आवाज आएगी ये इसको अनलॉक करने के लिए इतने पैसे चाहिए। दिस इज रियल थिंग। वो लॉक कर देंगे आपका पूरा का पूरा कंप्यूटर कि आपको $5,000 इस अकाउंट में डालने, 10,000। तो सिर्फ वहां पे बेचने और खरीदने की चीजें नहीं, उससे आपके कंप्यूटर में वायरस भी आते हैं, जैसे कई वेबसाइट पे आप लॉगिन भी करोगे। हाँ संजय जी बोलिए, आप कुछ कह रहे थे। हाँ पहले आऊंगा डिलीवरी मेथड पे, आप जो से बोले वो तो ठीक है, उसके साथ एक और बहुत इजी तरीका है जो ये लोग अपनाते हैं। आज के डेट में जो ऑनलाइन परचेज का जो डिलीवरी है वो हर घर हर फ्लैट में और हर गांव वगैरह में जा रहा है। अगर इंडिया से बाहर निकले तो बाहर ये बहुत प्रचलित है, ठीक है, लेकिन उसका जो स्कैनिंग मैकेनिज्म है वो उतना स्ट्रांग नहीं है आज तक। तो होता क्या है कि जैसे कोई फ्लावर वेस हो गया या फिर कोई दूसरा आइटम हो गया, खिलौना हो गया या फिर कोई भी नॉर्मल आइटम हो गया, तो उसपे ये लोग उसमें ये लोग क्या करते हैं, उसमें ये लोग छुपा लेते हैं और छिपा के जो है इसको कोरियर में डाल देते हैं ताकि वो नॉर्मल फ्लावर वेस किसी को मिला या जिसको जो खरीदा है उसको मालूम में आया क्या है। लेकिन वो भी एक तरीका है जो प्रिवेलेंट यूज होता है, जो कि नॉर्मल लोग एक्सेस कर सकते हैं। इसका क्या है कि उनका जो है टाइप, जो जहाँ कोरियर का हब है वहां से टाइप यूजुअली होता है, क्योंकि वहां पर कुछ ना कुछ करप्ट रहेंगे, वो लोग उसमें ऑलरेडी इन्वॉल्व होंगे, ये ऑलरेडी चलता है, ये तो डार्क वेब अभी आया, लेकिन ड्रग्स जो पार्सल जो मिलना है लोगों को ये नई बात नहीं है, ये पिछले 20-25 साल से चल रहा है। तो चैनल तो है, तो उसके लिए हो रहा है। अभी आप सेकंड आप और कुछ बात कर रहे थे संदीप जी, शायद उस पर कुछ, चलिए मेरे को याद आएगा तो मैं बोल दूंगा आपको। सेकंड और कुछ पॉइंट बोल रहे थे जो मैं भूल गया, उस पर कुछ था रिमार्क्स। Okay, Meena ji ke paas chalte. Meena ji kuch keh rahi thi shayad. Interesting. Other than, you know, outside this topic, Sandeep ji, I wanted to speak to you about something. You know, Pithani, interesting news has come that he is engaged, you know, and the dates, you know, you will see the dates as in 13th and 14th. Can you believe it? So, people are very angry about it. Why? One thing is that, see, he's loose. Nobody has caught him till now or questioned him. Second is the dates. You know, what is he trying to imply? See, all these things are so frightening that, you know, I received a lot of comments regarding this. You know, what is happening? Why isn't CBI working? So here, Sandeep ji, you just make a few comments on that. Sure, sure. I think a couple of days ago, we discussed on our channel as well. क्या है सिद्धार्थ पिठानी? मैं इसको इस तरीके से लेता हूँ कि एक इंसान है, उसकी लाइफ है, चाहे वो उसको पता है किसी को मरना है तो मैं भैया शादी वादी भी कर लेता हूँ, अपना जो होगा देखी जाएगी, नहीं तो ये हो जाएगा सीधा मैं घर जाऊंगा। एक चीज इसको आप इस तरीके से लेते हैं। दूसरी चीज कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, उसने उसको पता है कि उसका कुछ नहीं होना है इसलिए आराम से शादी करके बैठा हुआ है। वो दूसरी चीज जो लोग सोचते हैं, डू यू इवन थिंक ए क्रिमिनल माइंड विल थिंक कि मैं किसी की जिंदगी खराब ना करूं क्योंकि उससे किसी की जिंदगी खराब हो जाएगी? अगर जिसमें इतनी क्षमता होती, जो इतना सोचता, वो गलत काम करेगा पहले पहली बार में ही? बिल्कुल भी नहीं करेगा।
तो वो पहली चीज जो लोग सोचते हैं ना कि नहीं वो किसी की जिंदगी खराब करने की क्यों सोचेगा, उसको पता उसको कुछ नहीं होगा, वो चीज तो बिल्कुल नकार दिया मैंने, बिल्कुल भी मैं कहूंगा लोग सोचे ही ना, क्योंकि एक क्रिमिनल माइंड होता है ना वो किसी का भी भला नहीं सोचता। अगर फैमिली के ऊपर भी बात आती है ना, मैं पिठाने की बात नहीं कर रहा, एक नॉर्मली बात कर रहा हूँ, जिसका क्रिमिनल माइंड होगा ना वो अपने घर वालों को बेच के खा जाएगा जब उसे जरूरत लगेगी, तो ये चीज भूल जाओ। दूसरी चीज जो मैं मानता हूं, उसने जो भी चीजें सोची होगी, भैया शादी वादी करो, सीबीआई देखो, और केसेस में किसी में 7 साल में फैसला आ रहा है, किसी में 20 साल में आ रहा है, जो होगा देखा जाएगा, वहां पे जो भी लोग लॉयर्स वगैरह वो देख ही रहे हैं। एक तीसरी चीज भी है जो मैं हमेशा कहता हूं, जो मुझे लगता है पर्सनली, अगर उसको सरकारी गवाह बना लिया गया होगा तो कि ठीक है भैया तू अपना चीजें करता रहे, तूने ये चीजें रिकॉर्ड कर दी है अंडर दिस सेक्शन, वी विल टेक दिस इनटू द कोर्ट, और तुझे ये करनी है, बाकी हमें तुझे प्रोटेक्शन वगैरह देंगे। अभी तू बाहर जाएगा, तेरे से जो लोग भी पूछेंगे जिनके लिए काम किया है उनको बोल देना कि जो आप लोगों ने बताया था मैंने वही बोला है। और इस तरीके से काम भी होता है, जो और फॉरेन कंट्रीज में भी जो ऐसे खुफिया जगहों पे काम करते हैं ना, दे पर्सनली सेंड मी अ मैसेज कि हम इधर इधर इस कंट्री में काम करते हैं, एंड दे एक्सप्रेस देयर व्यूज कि इस तरीके से भी काम होता है। सो आई नॉर्मली थिंक अबाउट दिस इन ए थर्ड पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि आई ट्राई टू थिंक एवरीथिंग पॉजिटिव अंटिल यू सी ए नेगेटिव पॉइंट इन फ्रंट ऑफ यू। तब तक जब तक आपके सामने कोई चीज आएगी नहीं ऐसी, व्हाई डू आई हैव टू थिंक नेगेटिव? यस, यू हैव टू बी वेरी केयरफुल जब आप बात करते हैं या कुछ सोचते हैं, बट जब तक चीज आपके सामने नेगेटिव नहीं आती आप क्यों सोचेंगे? दैट्स व्हाट आई थिंक एंड दैट्स व्हाट आई हैव सेड टू एवरीवन, डू नॉट फील नेगेटिव एनीथिंग अबाउट इट। अगर सीबीआई को पता होगा कि अगर उसने किया है, वो सोच रहा होगा 20 साल में अगर एक महीने बाद कर रहे होंगे, वो अपने हनीमून पे गया होगा, वहीं से खींच के रगड़ के ले आएंगे, तो टेंशन मत लो आप लोग, बस पॉजिटिव सोचो। बट माय सरप्राइज संदीप ऑन अ वेरी लाइट नोट इज दैट हु हैज गिवन देयर डॉटर टू हिम। यस, पीपल आस्क दिस क्वेश्चन एंड इसका मैं जवाब ये दूंगा, देखो वी डोंट नो, क्या पता पहले से यू नो उनकी सगाई वगैरह हो रखी थी या जो भी हो रखा था। हालांकि किसी को पता चलता है कि हम जिससे शादी, हाँ हम जिससे शादी करने वाले हैं उसका इन इन चीजों में नाम आ रहा है तो तोड़ देते हैं। बट व्हाट इफ ही हैज ऑलरेडी सेड कि आपको किसी को बताना नहीं है, हम दो फैमिली जुड़ने वाले हैं, आई हैव टेस्टिफाइड ऑलरेडी, ये चीजें मुझे बोली गई हैं, या फिर अगर इस चीज को भी हटा दे क्रिमिनल की साइड से भी, अगर वो बोले भैया ये हमारा वकील है, इसने ये बोल दिया है, ये चीजें हम करेंगे, और आप टेंशन मत लो क्योंकि मैंने कुछ किया ही नहीं है, जिन लोगों ने किया वही फंसेंगे अगर फंसेंगे तो, इस तरीके से उनको एक तरीके से बहला फुसला लिया हो। तो ये दोनों चीजों के अलावा मुझे नहीं लगता तीसरी चीज होगी, या तो टेस्टिफाई करने वाली बात, या फिर अरे हमारे पास वकील वो है जो 10 लाख लेता है और 10 लाख से मैं एक भी पैसा अपनी जेब से नहीं देता, समथिंग लाइक दिस। एक और एंगल है मैं ये पर्टिकुलर पर्सन के बारे में नहीं बोल रहा हूँ। सपोज आई एम फ्रॉम अ क्रिमिनल फैमिली, सो आई वुड मैरी माय डॉटर टू अ क्रिमिनल ओनली, सो एक्चुअली बीइंग अ क्रिमिनल क्वालिफाइज हिम टू बी अ क्रिमिनल। तो अगर मैं क्राइम फैमिली से आता हूँ, बड़ा माफिया हूँ और मैं उसमें इन्वॉल्व हूँ, तो मैं मेरे बेटी को वहीं पर देना चाहूंगा जो कोई और दूसरे क्रिमिनल माफिया के अंदर इन्वॉल्व हो। सो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इसका है करके, आई एम नॉट टेकिंग एनी नेम्स, Sushant and they are playing the guitar and they are singing songs, okay, in between they're smoking also weed. Okay, a friend who has been, taught, trained by Sushant, you know, just like all the, you know, our friends. We have so many friends, right? We become so close, and finally, you know, when he is killed, he cannot stand by him. You know, he will join the criminal side because that benefits him. That itself shows, you know, even nobody, not even God, can forgive him for that. Absolutely. I know. See, I'm looking at both sides. What you said is correct, Sanjay. See, mafia people prefer mafia in their families because they are safeguarded. That is correct, what you said. But, you know, there's also a supreme force above us, you know, who decides. For example, you know, this Salman Khan's movie, okay, it was supposed to be released, you know, on this date. Finally, what happened? He could not release it in the theater. He is a bhai. I mean, he should have made it possible. He should have brought the sun, the moon, and the stars, you know, and said that, see, I'm having a theater opening. Not anymore.
Yeah, but what did COVID do? COVID acted like God. COVID made sure that he would not release his film. And that was enough for, you know, the whole Bollywood ban boycott team to be happy. You know, don't think you can be a don, you know, and do whatever you want. Maybe Sushant's soul is speaking, but Salman couldn't get his way, you know. So that is something that has made people very happy. Yes, yes, completely agree, man. See, what has happened is, if you see, Sushant's death has created a paradigm shift in the way people see it, yes. Bollywood. Exactly. There is no doubt about that. Yes. The middle class people or the young boys and girls are actually not happy with the Bollywood stars, and they have seen through their hypocrisy. Which matured people were talking about earlier, that Bollywood is corrupt and it is basically funded by mafia and people should not idolize them. There are some still certain percentages of youth who naturally gravitate towards that. But by and large, it is known that it is the hill of BS actually, nothing else. And corrupt people or mafia is doing that. And their credibility is forever gone. Now, they cannot come and lecture others about morality and... earlier times we used to get many this Diwali guidelines of how to play Diwali, Holi, and those have stopped because people have started actually scolding them. Why are you giving all this gyan when your own moral story is not right? So somewhere that shift is there, and I think this life of Sushant has now, although wasted untimely, but I think that is what God's punishment to these guys are, natural karma. Sandeep, going back to the, you know, the dark web. Okay. Now, see, I think that the whole nexus is tuned all around the whole thing. See, it's not like, you know, a package. For example, on a birthday, I give you a gift. That is enough. No. The way the underworld works is that everybody's hand is in the other person's pocket. Okay. So, I feel, this is my opinion. I feel that whether it was Sushant Singh or whether it was Disha, the death was, you know, viewed by certain people. You know why I'm telling you, Sandeep, is because, you remember at around 5:30 morning, you know, many people were saying that, see, he has committed suicide. Acha? Dinosaur. So did they see it? Yeah, did they see it? You know, so not only dinosaurs, some very big superstars as well. So did they see it? Okay. So now, you know, that your thought process works. They have seen something or they know something. Okay. What have they seen or what have they seen? Right up to the biggest superstar sitting somewhere far away. He also saw it, is what they say. So what I feel is that they must have made profit in every way, whether it's Bitcoin, okay, whether it is, you know, money laundering, whether it's drug trafficking. So everything is connected, Sandeep. So I would say that, see, this is a very big possibility in not only Sushant Singh's case, the case of Disha, also the case of the minor girl. You know, and maybe so many starlets, the television starlets, maybe so many cases. Because, see, when it becomes a pattern, then that means they are making some profit. Just by killing somebody, they're not going to make money. Yep, exactly. See? When something very pervert, you know, something very, you know, perverse, I would say, something very perverse is happening, where, you know, the sick people in the world are being titillated by something. That is where you make your money. And that's where these Bitcoins come in, you know. So this is just my, again, see, very subjective. So this is my viewpoint on that. Sanjay, you could also add to that. Yes, ma'am. As you rightly said, see, it is a web. It is not only one thing or one part, that one video or one transaction of money. So whoever goes into that goes into lifelong slavery. So it is, I would consider it as slavery. They might feel a bit of a rush of a power for 1 hour, 1.5 hour. Because not only dark web, even before the dark web also, many people know that there were certain rooms or certain torture cells where these elites used to congregate and used to have these perverse pleasures. So there is another theory why they do that. Actually, there is a particular objective apart from the simple joy. See, the theory is that one thing that rich man has not defeated till now is his death. Now, there is a place in Berkeley
there is a place in Berkeley scientific facility where rich people have stored their dead bodies from 1978. It started in 1976. So in 1978, these rich people have paid millions and millions of dollars and they have embalmed their body. So jisko Hindi mein bolo to hota kya hai ki 1976 se ek facility started hai Berkeley USA mein. वहां पर क्या है कि एक फैसिलिटी है जहां जैसे हम लोग कॉड लाइफ देख रहे हैं, वो लोग जाके कॉड सेल वो लोग स्टोर कर रहे हैं 20-25 साल के लिए स्टेम सेल रिसर्च के लिए. तो रिच लोगों का जो डेड बॉडी है, जो शव है, उसको वो लोग ममीफाई करके उसमें लिक्विड डाल के उनका केमिकल सोल्यूशन डाल के जैसे सेल उनका डिसइंटीग्रेट और डिकम्पोज नहीं करेगा, उसको अच्छी तरह पैक करके क्रायोजेनिक फ्रिज में उसको रखा गया है, विच इज अराउंड -200 डिग्री फारेनहाइट में. पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि जब साइंस प्रोग्रेस कर जाएगा, बिकॉज़ दैट इज वन थिंग दिस रिच पीपल हैव नेवर कंट्रोल देयर डेथ. व्हेन साइंस वुड प्रोग्रेस इन नेक्स्ट 50 इयर्स, 60 इयर्स और 100 इयर्स, व्हाट वुड हैपन इज के वो लोग उसी में से बॉडी को निकाल के दे वुड मेक दिस पीपल अलाइव. Now I will say how it is coming to. ये तो 1978-70s का बात हुआ था. Yeah, this is very interesting. Yeah. Yeah. So अभी क्या है? आज के डेट में there is a thing called Lazarus gene. Lazarus is basically I think an angel who fell down and I think he died and someone else came and gave him life again. So उसका reborn हुआ था in the biblical stories. So this is called as Lazarus gene research that is going on. What is going on is के मान लीजिए के मेरा अगर मान लीजिए देहांत हो जाता है, तो मेरे जो सेकंड थर्ड फोर्थ जनरेशन में उनके पास मेरे डीएनए का सीक्वेंस रहता है कोई ना कोई पार्ट में. तो अभी रिसर्च में क्या चल रहा है कि थर्ड सेकंड या थर्ड जनरेशन का डीएनए लेके उसका कॉम्बिनेशन करा के कैन दे मैच माई डीएनए सिक्वेंसिंग, उस पर रिसर्च चल रहा है, सीरियस रिसर्च चल रहा है. उससे क्या होगा कि अगर मैं बहुत अमीर आदमी हूं, 150 साल बाद अगर दैट टेक्नोलॉजी पॉसिबल, वो मेरे डीएनए सीक्वेंस में और एक आदमी को जन्म देंगे जो कि मेरा ही रीबर्थ करके होगा करके मुझे समझ में आएगा. दैट इज हाउ देयर माइंड वर्क्स. नाउ कमिंग टू दिस पेडोफिलिया और दिस सिक मेंटेलिटी, उनके दिमाग में, इलियास के दिमाग में ये है कि जो यंग ब्लड होता है या लाइफ सोर्स होता है, दैट कीप्स देम यंगर फॉर लॉन्गर डेज. ठीक है. रशिया में एक आदमी का 7 बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया गया. वो आदमी का उम्र 40 साल था. 7 times they have changed his blood. ठीक है. Whatever I am saying, I am not saying hearsay. Anyone who has a Google internet connection can go and research and you would find out the facts. तो 7 बार चेंज किए उसका यंगर ब्लड. सो ही वाज अ 40-year-old मैन अराउंड टीनेजर का ब्लड जो है ट्रांसफ्यूजन किए, बेसिकली टीनेजर का ब्लड लिया, उसका ब्लड को निकाल के टीनेजर का ब्लड उसमें डाले. After 7 times, his friends and scientists were all commenting, and he was himself commenting that he was looking younger. ठीक है, there is a reason behind that. The 8th time क्या हुआ कि वो जो blood को transfusion किया वो infected हो गया, वो आदमी मर गया. ठीक है. The basic point is, so this research is going on about the rich and elite, जो अमीर और जो elite लोग हैं, कि वो लोग जिए ज्यादा कैसे, number one, जवानी ज्यादा दिन बरकरार रहे number two, और अगर मर गए तो वापस कैसे आएंगे. So if you see, Is Tom Cruise a part of it? Yeah, it is considered to be. It is considered like that. Ma'am, Tom Cruise, Keanu Reeves, but no one. I also don't know. But yes, people say that, and apparently, see, it might be plastic surgery. It might not be that. It is very, very difficult to know if it is real or not at this point of time. They are experts in plastic surgery and blood transfusion. I think there are many in Hollywood. जो आपका दे कैरी ऑन आपका जो डेथ कल्ट होता है ना, व्हिच इज इल्यूमिनेटी रिलेटेड बेसिकली, एंड आई सिंसियरली बिलीव दे आर इन्वॉल्वड इनटू दिस ब्लड ट्रांसफ्यूजन थिंग एंड एवरीथिंग टू अपीयर यंगर फॉर लार्जर पीरियड ऑफ टाइम. आई एम श्योर. आई डोंट नो इफ टॉम क्रूज और सम अदर पर्सन इज देयर, बट आई एम श्योर देयर आर पीपल हु आर डूइंग इट बिकॉज़ इट इज गेटिंग डन. यस, संदीप जी. Bilkul. look, about Tom Cruise, I know a lot of people talking about Tom Cruise maybe doing these kind of things, but जैसे कि आपने बताया कि इतने इतने जो ब्यूटी एक्सपर्ट्स, जो प्लास्टिक सर्जन वगैरह, आज के टाइम पे तो काफी ज्यादा हो गया, और आपने देखा होगा
सलमान खान जो हमारे दादाजी से भी बड़ी उम्र के हैं, वो भी उसमें मूवी में रीसेंट मूवी में किस तरीके से चमका के जैसे कि पॉलिश करके बिठाया गया है, इस तरीके से दिखाया गया है उसको। कुछ तो कैमरा इफेक्ट ऑफकोर्स, बट सारा कैमरा इफेक्ट नहीं हो सकता डेफिनेटली। और मैंने परसों भी बताया था मीना मैम के उसपे, ऐसे लोगों को तो ऐसे कर देते होंगे यू नो, एक टब चाहिए होता है इनको तो बोटॉक्स का, पूरे मुंह पे डाल दिया भैया जो होना है होना है, क्योंकि वो एक्सप्रेशन कभी दिखता ही नहीं है उस बंदे का, तो पता नहीं खाना भी वो सिरिंज से लेता है या क्या करता है, आई डोंट नो। बट इतनी टेक्नोलॉजी या फिर जो भी एक्सपर्ट्स हो गए हैं उनकी तरफ से भी बहुत सारी चीजें आ गई, लेकिन जो संजय जी बता रहे हैं डेफिनेटली देयर इज अ थिंग, और वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैंने भी पढ़ा है इस बारे में, इस तरीके की चीजें वो कर रहे हैं, और अमेरिका सबसे पहले कोशिश करता है कि जो दुनिया में चीज लोग सोचते भी नहीं वो सबसे पहले ट्राई भी कर ले और उसका आविष्कार करके चाहे पास में रख ले दुनिया को बताए बिना। इस तरीके की अमेरिकन्स की जो सोच होती है वो डेफिनेटली होती है। और अभी किसी ने लिखा था माइकल जैक्सन, माइकल जैक्सन भी कुछ यू नो बच्चों के उसमें अगर हम जाएं पीछे तो काफी न्यूज में भी आया था, और कुछ लोग कहते हैं माइकल जैक्सन भी अभी जिंदा है। कुछ और चीजें भी याद आ रही मेरी जिससे लोग कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी का क्लोन है ये वो। एनीवे उस तरफ मैं जाना नहीं चाहूंगा, लेकिन अब जो ये बात बता रहे हैं ना, मुझे ये लग रहा है कि एक दो दिन में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक आपने छेड़ा है, और एक दो दिन में अभी कोई और भी पी के इस पे बात करने वाले हैं, लेकिन डेफिनेटली इस पे ये लोगों को पता होना चाहिए इस तरीके की चीजें। और थैंक यू संजय जी, मैं इसके बारे में ज्यादा नहीं बता पाऊंगा, लेकिन मैंने पढ़ा है, थोड़ा पढ़ा है, बट डेफिनेटली इट इज, जो लोग सोच रहे हैं पहली बार सुन रहे होंगे इस तरीके की चीजों को, इट इज, इट एग्जिस्ट। यस, I will tell you, I will to the viewers, I will tell why I am telling and why this is feasible or why it is the logical outcome of what is happening. See, our life cycle, I will take, tell about our biological life cycle. ठीक है? When we die, what happens? Actually, होता क्या है? जब हम लोग मरते हैं, apart from अपना जो धार्मिक view है कि जो अपना आत्मा छोड़ के शरीर जाता है, अगर biologically speak करें या biologically बोलें, तो हम लोग पैदा होने से बड़े कैसे होते हैं और जब अपनी मृत्यु होती है तो किस वजह से होती है, साइंस इज वेरी क्लियर अबाउट दैट। अपना आत्मा को छोड़ के, अगर आत्मा स्पिरिचुअल केस को छोड़ दे, तो बायोलॉजिकली होता क्या है, बेसिकली इज अ स्टेम सेल। जब हम लोग पैदा होते हैं, जो हम लोग बात कर रहे हैं गॉड लाइफ की, बेसिकली स्टेम सेल पहला होता है जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक होता है आपका कोई भी बायोलॉजिकल एंटिटी का। जब स्टेम सेल से क्या होता है, अलग अलग टाइप के सेल बनते हैं आपके अंग, आंख के अलग सेल होंगे, नाक के अलग सेल होंगे, कान के अलग सेल होंगे, आपके चमड़ी का अलग सेल होगा, और कौन सा सेल कहाँ पर जाके फिट बैठेगा वो प्रोग्रामिंग डीएनए में होता है, इसलिए डीएनए को इतना इम्पोर्टेंट माना जाता है। होता क्या है कि जैसे जैसे हम लोग, ये नेचर का लॉ है, बेसिकली हम लोग बोलते हैं कि बिना ऑक्सीजन का आदमी मरता है, मैं ये बोलूंगा ऑक्सीजन के लिए ही आदमी मरता है। ऑक्सीजन इज द रीजन ऑफ पीपल डाइंग, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा देन विल डाई, बट द रीजन ऑफ वी डाइंग इज बेसिकली ऑक्सीजन, बिकॉज होता क्या है कि जो एनर्जी हमारा आता है आपका सेल के फंक्शन होने के लिए, मसल फंक्शन के लिए या कोई फंक्शन के लिए एनर्जी की जरूरत होती है, वो एनर्जी आती है ऑक्सीजन से। होता क्या है कि जैसे जैसे ऑक्सीजन का आपका सेल का रीजेनरेशन कम होने लगता है तो हम बूढ़े होने लगते हैं। होता क्या है कि जितना सेल मरता है उससे कम सेल बनता है, इसीलिए हम लोग बूढ़े होते हैं उसी प्रक्रिया में। एंड दिस ऑक्सीजन एक्चुअली गोज एंड प्रोवाइड्स एनर्जी एंड इट एक्चुअली बर्न्स दिस सेल। So this oxygen itself kills the cell. So our lifeline, which is oxygen, is our death sentence. That is how nature is very, very intelligent, that we cannot live without oxygen. And if we take oxygen, we would live for certain time. So that is a guarantee of nature. So that is how the cell structure works. Why people are doing this, so that they can get away? Because they are thinking that through science only, they can break this cycle. They can reverse this cycle and get the cells living again. That is where I'm coming from. So I think we've taken a little bit more than an hour. Thank you so much, both of you, Sajjad and Sandeep, for this very interesting conversation. It seems everybody is so happy to hear all of you and the kind of interaction that you have shared with them. There are many things that we can think that are true in it, and some, of course, we have to see for ourselves whether it will work out or not. And at the moment, Sandeep and Sanjay, the question that is still troubling our viewers is, why is CBI not working faster? Yes, ma'am. So that is the question. On that note, which is going to be On that note, we'll end this session. Thank you so much, Sanjay, and thank you so much, Sandeep, for joining us and making this conversation so interesting. Thank you so much, ma'am. Thank you so much, ma'am. Thank you. Sabko jai, Jai Bharat. Good night.